नाजरीन पठवा.com की तरफों अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में और खास करी खिता पठवार जिहड़ा बारानी खिता गिणिया जाना जी, कणकां दी कटाई शुरू होएगी जी। इससे तो पहले असां तुसां की दस्या सा कि कणकां पक्की गियां। अज तुसां दसने कि कणक कटने भी है पे जी, जेड़े खास करी खुद भी ज़मींदार कपड़े पे और हत्थां नाल और मशीनां नाल भी वैपर नाल कटाई भी शुरू हुई है जी। बटके कपने होने से हत्थां नाल ते कम जोरा लाया। बहरहाल हुण नहीं पोजीशन ने जनाब, जे मशीनरी दौर आ गया। बहरहाल जनाब ना लोगों दी सेहतां तो कोई नहीं रही, तो मशीनां कणकां कपड़ियां पियां। कोई जनाब ने लक्खे की हथ रखा ने, कुसै क्या किया हुआ ने, बस बुरे हाल तो बांके दिहाड़े ही है।